आपको बचपन में सबसे ज्यादा मजा कब आता था? मुझे तो लाइट जाने पे। जैसे ही बारिश आती वैसे ही लाइट जाती और सबसे पहले तो जान छूटती थी पढ़ाई से और फिर मोमबत्ती जला के पूरी फैमिली बातें करती। मुझे आज भी याद है मम्मा पापा अपने बचपन के किस्से सुनाते और कितना मजा आता था वो सब सुन के। और अगर मम्मा का मूड अच्छा होता तो पकौड़े भी मिल जाते। बाहर बारिश की बूंदों को देखते हुए घर के अंदर मोमबत्ती की रोशनी में चाय और गर्मा गर्म पकौड़ों के साथ गपशप। कुछ ऐसी यादें हैं मेरी बारिश के साथ।